अजीज खान और आप देख रहे हैं अब्दुल अजीज खान चैनल। तो आज मैं बाइक का रिव्यू नहीं कर रहा हूँ। इसी बाइक का आज मैंने ऑयल चेंज करवाया है, ट्यूनिंग करवाई है। 1100 किलोमीटर बाइक चल गया था, दुकानें मेरे बंद थी, तो अभी जरा दुकानें थोड़ी सी खुली हैं, तो फिर मैं बाइक का ऑयल भी परचेज किया है और क्या कहते हैं उसका ऑयल वगैरह सारा डलवाया है, ट्यूनिंग करवाई है। तो अब हम आप पूरी इस वीडियो को देखना, मैं आपको वीडियो अब आ जाएगी आपके सामने। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कर सकें। तो अब चलते हैं उस वीडियो की तरफ। अस्सलाम वालेकुम टू ऑल द व्यूअर्स टू वाचिंग माय चैनल। माय नेम इज़ अब्दुल अजीज खान और आप देख रहे हैं अब्दुल अजीज खान चैनल। तो आज मैं अपनी बाइक का इंजन ऑयल चेंज करवाने आया हूँ। दुकानें खुली हैं, होंडा सिटी 125 नॉन यूरो। और मैं आपको बताता हूँ मैं कौन सा इंजन ऑयल इस्तेमाल करता हूँ। तो देखते हैं मैं कौन सा इस्तेमाल करता हूँ। ये है होंडा का है, सॉरी कार्टेक्स का हेवोलिन सुपर 40 में इस्तेमाल करता हूँ, क्योंकि बाइक बहुत ज़्यादा चल चुकी है, तो इसलिए मैं ये सिल्वर वाला इस्तेमाल करता हूँ। और ये इसके डिटेल्स हैं और ये जेन्युइन ऑयल है। ये देखें, आप इसका कलर देख सकते हैं। जब मैं इसको इधर करता हूँ तो चेंज हो जाता है, इधर करता हूँ कलर चेंज हो जाता है। इससे ये जेन्युइन ऑयल है, ये मैं इसमें डालूँगा। और बाइक का जो पुराना ऑयल है वो निकाल दिया है और अब इसकी ट्यूनिंग होगी और ऑयल होगा। तो हमारे मेरे साथ बने रहिए और वीडियो भी देखें, पूरी वीडियो देख सकते हैं। बाइक की ट्यूनिंग हो रही है, अभी टैपेट भी कस रहे हैं और ये इसकी ट्यूनिंग स्टार्ट है। पेट्रोल को ज़ाया ना करें, मतलब जैसे आपका ये इस्तेमाल हो रहा है तो ये जब नीचे गिर रहा है इसको भी करें। वह पॉल्यूशन फैल रही है, अब जैसे ये हो रहा है, अब ये देखें नीचे वाला जो आ रहा है इसको भी इस्तेमाल करें। साफ़ पेट्रोल है, कोई इसमें वो तो नहीं है। अच्छी तरह इसको साफ़ कर लें, जब साफ़ कर लें फिर एक दफ़ा साफ़ पेट्रोल से धो लें तो ये बिल्कुल सही हो जाएगा काम इसका। ये ऊपर टैप्टों की सेटिंग होगी। अच्छी तरह बाइक का काम, ऑयल डल चुका है, अब ये ट्यूनिंग हो रही है बाइक की। और अब फिलहाल टैप्टों की टैपेट कसने हैं। 0.8 mm जो नॉन यूरो या 0.10 mm क्या कहते हैं यूरो के होने चाहिए सेटिंग्स। तो ये देख सकते हैं बाइक के टैपेट कस चुके हैं। इस बाइक का हेडर ये साफ होके फिर इस पे लगाएंगे। तो ये ऐसे आप कसें टैप्टों में अपने। अब हम इसकी बाइक की ट्यूनिंग में आपको दिखाता हूँ कैसे काम हो रहा है। तो ये छोटी सी वीडियो आपने देखी होगी। तो बाइक की मैंने फिर उस टाइम ज़्यादा स्पीड क्या कहते हैं चेक करने की, ऑयल चेंज करवाने के बाद मतलब क्या स्पीड दे रहा है, तो उस टाइम मैंने इसकी टॉप स्पीड बनाई नहीं, मैं भूल गया टॉप स्पीड। तो जब ऑयल लगवा के तो पूरा 120 कर रहा था बाइक। और जब इंशाल्लाह क्या कहते हैं जब बाहर जाऊँगा फिर कभी इसके